तो आज अपन करने वाले हैं Realme GT5 फ़ोन अनबॉक्स वीडियोस एंड देखते हैं फ़ोन में क्या क्या क्वालिटीज़ हैं और क्या कैसा फ़ोन। ये कवर है और ये अपने कवर भी काफ़ी अच्छा लेदर है और ये अपना फ़ोन है, काफ़ी इसका लुक भी अच्छा है। और ये अपना आता है यूसी टाइप केबल चार्जर और ये अपना फ़ोन ग्रे और ब्लैक कलर्स में काफ़ी अच्छा क्वालिटीज़ वाइज है। बाकी गेमिंग फ़ोन है, काफ़ी प्रीमियम लुक भी लगता है। चलो इसको दिखाते हैं आप सभी को बूट करके। तो एवरीबॉडी काफ़ी लुक भी अच्छा है और बाकी कई सारी क्वालिटियाँ भी है इसकी। और इसका स्पेशल एक लुक है जो GTA करके है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।